ਪਰੀਏ ਤਾਂ ਫਰਾਰ ਹੋ ਗਿਆ ਇਹ ਗੇਟ ਤੇ ਪਹੁੰਚ ਗਿਆ ਪਿਛਲੇ ਮੈਨੂੰ ਪਿੱਛੋਂ ਫੜ ਕੇ ਲੈ ਆਦੇ ਵਾਲਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮੈਂ ਕਸੀੜਦਾ ਲੈ ਗਿਆ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਪੁਲਿਸ ਆਈ ਹੈ ਕੋਈ ਦੁਸ਼ਮਣੀ ਨਹੀਂ ਸੀ ਸਿਰਫ ਹੋਰ ਸਿਰਫ 4 ਦਿਨ ਪਹਿਲੇ ਮੇਰੇ ਸ਼ੱਕ ਤੇ ਆਇਆ ਤਾਂ ਅਮ੍ਰਿਤਪਾਲ ਸੇ ਉਧਰ ਸੇ ਸਾਰੀ ਪਲੈਨਿੰਗ ਹੋਈ ਹੈ ਇਧਰ ਆ ਕੇ ਉਸਨੇ ਮਾਰ ਦਿੱਤਾ ਸਰ ਜੀ ਤੋਂ ਆਪਾਂ ਗੱਡੀ ਵੇਖੀ ਗੱਡੀ ਦੇ ਉੱਤੇ ਪਹਿਲਾਂ ਅਮ੍ਰਿਤਪਾਲ ਦਾ ਪਿੰਡਰਾਲੇ ਦਾ ਫੋਟੋ ਲੱਗਾ ਸੀ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਜਦੋਂ ਸ਼ੀਸ਼ੇ ਤੋੜ ਕੇ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਫਾਈਲ ਕੱਢੀ ਗਈ ਫਾਈਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹੋ ਜਿਹੇ 4-5 ਹਿੰਦੂ ਨੇਤਾ ਦੇ ਉਹੀ ਕਿ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਉਹ ਮਾਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਸੀ ਪੁਲਿਸ ਵਾਲਿਆਂ ਨੇ ਕੁਝ ਨਹੀਂ ਕਿਹਾ ਆਸ ਗੋਲੀਆਂ ਵੀ ਤਾੜ ਤਾੜ ਆਵਾਜ਼ ਆਈ ਏਸੀਪੀ ਸਾਹਿਬ ਔਰ ਦੋ ਐਸਐਚਓ ਸਾਹਿਬ 500 ਮੀਟਰ ਦੂਰ ਭਾਗ ਗਏ ਉਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਕੁਝ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕੌਣ ਭਾਗਾ ਕਿਸਨੇ ਮਾਰੀ ਕੁਝ ਨਹੀਂ ਸਾਰੇ ਸਰ 40 ਪੁਲਿਸ ਵਾਲੇ ਹੋ ਔਰ ਇੱਕ ਕੋ ਗੋਲੀ ਮਾਰ ਦਿਆ ਪੁਲਿਸ ਪਕੜਨਾ ਇਹ ਕੌਣ ਕਾਂ ਤੇ ਲਿਖਾ ਹੈ ਕਿ ਸਰਕਾਰ ਨੇ ਪੂਰੀ ਨਹੀਂ ਕੀਆ ਇੱਕ ਸ਼ਹੀਦੀ ਦਾ ਦਰਜਾ ਦੂਸਰਾ ਸੀਬੀਆਈ ਜਾਂਚ ਤੀਸਰਾ ਏਸੀਪੀ ਔਰ ਦੋ ਐਸਐਚਓ ਉਨਕੀ ਉਪਰ 307 ਦਾ ਪਰਚਾ ਜਦ ਤੱਕ ਨਹੀਂ ਹੋਤਾ ਤਬ ਤੱਕ ਉਨਕਾ ਅੰਤਿਮ ਸੰਸਕਾਰ ਨਹੀਂ ਕੀਆ ਜਾਏਗਾ ਪਰ ਇਹ ਇੱਥੋਂ ਗੋਲੀਆਂ ਲੱਗੀਆਂ 3 ਗੋਲੀਆਂ ਇੱਥੇ ਲੱਗੀਆਂ ਇੱਕ ਪੇਟ 'ਚ ਲੱਗੀ ਹੈ ਜੋ ਕਿ ਉਹ ਸਾਰਾ ਅੰਦਰ ਤੱਕ ਪਾੜਦੀ ਗਈ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਰਹੇ ਹੋ ਸਪੋਕਸਮੈਨ ਟੀਵੀ ਮੈਂ ਸਰਕਾਰ ਇਸ ਵਕਤ ਤਸਵੀਰਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਹਸਪਤਾਲ ਦੀਆਂ ਦਿਖਾ ਰਹੇ ਹਾਂ ਪੋਸਟਮਾਰਟਮ ਵਿਭਾਗ ਦੀਆਂ ਦਿਖਾ ਰਹੇ ਹਾਂ ਜਿੱਥੇ ਕਿ ਸੁਧੀਰ ਸੂਰੀ ਦੀ ਮ੍ਰਿਤਕ ਦੇਹ ਨੂੰ ਲਿਆਂਦਾ ਗਿਆ ਕੁਝ ਮਿੰਟ ਪਹਿਲਾਂ ਸੁਧੀਰ ਸੂਰੀ ਦੀ ਮ੍ਰਿਤਕ ਦੇਹ ਨੂੰ ਉੱਥੇ ਲਿਆਂਦਾ ਗਿਆ ਤੇ ਪੋਸਟਮਾਰਟਮ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਕਿ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਚੁੱਕਿਆ ਆ ਸਕੈਨਿੰਗ ਪਹਿਲਾਂ ਹੋਵੇਗੀ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਪੋਸਟਮਾਰਟਮ ਕੀਤਾ ਜਾਵੇਗਾ ਤੇ ਖਾਸ ਤੌਰ ਤੇ ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਇਸ ਪੂਰੇ ਮਸਲੇ ਦੌਰਾਨ ਪੋਸਟਮਾਰਟਮ ਦੀ ਰਿਪੋਰਟ ਦੌਰਾਨ ਕਿ ਕਿਸ ਤਰੀਕੇ ਦੇ ਨਾਲ ਸੁਧੀਰ ਸੂਰੀ ਦੀ ਮੌਤ ਹੋਈ ਹਾਲਾਂਕਿ ਜਦੋਂ ਗੋਲੀਆਂ ਚਲਾਈਆਂ ਗਈਆਂ ਨਿੱਜੀ ਹਥਿਆਰ ਵੱਲੋਂ ਜਦੋਂ ਲਾਇਸੈਂਸੀ ਹਥਿਆਰ ਵੱਲੋਂ ਗੋਲੀਆਂ ਚਲਾਈਆਂ ਜਾਂਦੀਆਂ ਨੇ ਦੱਸਿਆ ਜਾ ਰਿਹਾ ਕਿ ਤਕਰੀਬਨ ਜਿਹੜੀਆਂ ਕਿ 5 ਗੋਲੀਆਂ ਨੇ ਉਹ ਜਿਹੜੀਆਂ ਚਲਾਈਆਂ ਗਈਆਂ ਸੀ ਤੇ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ 3 ਗੋਲੀਆਂ ਨੇ ਜਿਹਦੇ ਤੇ ਰਾਉਂਡ ਵੀ ਜਿਹੜੇ ਕੁਝ ਕੀਤੇ ਗਏ ਨਿਸ਼ਾਨ ਵੀ ਮਿਲੇ ਨੇ ਤੇ ਹੁਣ ਦੇਖਣਾ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਕਿੰਨੀਆਂ ਗੋਲੀਆਂ ਸੁਧੀਰ ਸੂਰੀ ਦੇ ਲੱਗੀਆਂ ਨੇ ਤੇ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਕਿਸ ਕਾਰਨਾਂ ਕਰਕੇ ਕਿ ਕਾਰਨ ਜਾਣਨ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਜ਼ਰੂਰ ਕੀਤੀ ਜਾਊਗੀ ਪੋਸਟਮਾਰਟਮ ਦੇ ਜ਼ਰੀਏ ਕਿੰਨਾ ਕਾਰਨਾਂ ਕਰਕੇ ਯਾਨੀ ਕਿ ਗੋਲੀਆਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕੀ ਡੈਮੇਜ ਕੀਤਾ ਸਰੀਰ ਦੇ ਅੰਦਰ ਕਿਸ ਤਰੀਕੇ ਕਿਹੜੇ ਅੰਗ 'ਚ ਜਾ ਕੇ ਗੋਲੀ ਲੱਗੀ ਆ ਤੇ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਮੌਤ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਕਿ ਵੱਡਾ ਕਾਰਨ ਅਸੀਂ ਕਹਿ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਗੋਲੀਆਂ ਲੱਗਣ ਨਾਲ ਤਾਂ ਬੇਸ਼ੱਕ ਮੌਤ ਹੋਈ ਆ ਲੇਕਿਨ ਸਰੀਰ ਅੰਦਰ ਬਾਡੀ ਅੰਦਰ ਕੀ ਡੈਮੇਜ ਹੋਇਆ ਉਸ ਦੇ ਨਾਲ ਇਹ ਜ਼ਰੂਰ ਜਿਹੜਾ ਕਿ ਜਾਂਚ ਕੀਤੀਆਂ ਜਾਣਗੀਆਂ ਪਰ ਇਸ ਦੇ ਨਾਲ ਹੀ ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਪੋਸਟਮਾਰਟਮ ਤੋਂ ਅਗਲੀ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਪੋਸਟਮਾਰਟਮ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਦੀ ਅਗਲੀ ਕਿਰਿਆ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਤਾਂ ਹਜੇ ਤੱਕ ਇੱਕ ਸਸਪੈਂਸ ਆ ਹਜੇ ਤੱਕ ਇੱਕ ਸ਼ਸ਼ਪੰਜ ਬਰਕਰਾਰ ਹੈ ਕਿ ਅੱਜ ਅੰਤਿਮ ਸੰਸਕਾਰ ਕੀਤਾ ਜਾਵੇਗਾ ਜਾਂ ਨਹੀਂ ਕਿਉਂਕਿ ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਹਿੰਦੂ ਸੰਗਠਨਾਂ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਜਥੇਬੰਦੀਆਂ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਤਾਂ ਕਿਸ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਕੱਲ੍ਹ ਉਹਨਾਂ ਵੱਲੋਂ ਕਾਲ ਦਿੱਤੀ ਗਈ ਕਿ ਵੱਡਾ ਇਕੱਠ ਜਮਰਸਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਰੱਖਿਆ ਗਿਆ ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰ ਬੰਦ ਕਰਨ ਦੀ ਕਾਲ ਦਿੱਤੀ ਗਈ ਆ 9:30 ਵਜੇ ਦਾ ਇਕੱਠ ਰੱਖਿਆ ਗਿਆ ਸੀਗਾ ਤੇ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਕਹਿਣਾ ਸੀ ਜਿੰਨਾ ਚਿਰ ਸਰਕਾਰ ਸਾਡੀਆਂ ਮੰਗਾਂ ਨਹੀਂ ਮੰਨਦੀ ਜਿੰਨਾ ਚਿਰ ਸਰਕਾਰ ਜੋ ਹੁਣ ਤੱਕ ਮੰਗਾਂ ਰੱਖੀਆਂ ਗਈਆਂ ਉਹ ਮੰਗਾਂ ਨੂੰ ਪ੍ਰਵਾਨਗੀ ਨਹੀਂ ਦਿੰਦੀ ਉਹਨਾਂ ਤੇ ਮੋਹਰ ਨਹੀਂ ਲਾਉਂਦੀ ਉਹਨਾਂ ਚਿਰ ਜਿਹੜਾ ਕਿ ਆ ਸੰਸਕਾਰ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ ਜਾਵੇਗਾ ਤਾਂ ਕਿਤੇ ਨਾ ਕਿਤੇ ਸਰਕਾਰ ਦੇ ਲਈ ਵੱਡੀ ਚੇਤਾਵਨੀ ਆ ਵੱਡੀ ਚੁਣੌਤੀ ਬਣਦੀ ਨਜ਼ਰ ਆ ਰਹੀ ਆ ਪਰ ਉਸ ਦੇ ਨਾਲ ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਸੁਧੀਰ ਸੂਰੀ ਦੇ ਨਾਲ ਜੋ ਬੀਤੇ ਦਿਨ ਹੋਇਆ ਉਸ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਵਿਰੋਧੀ ਧਿਰਾਂ ਦੇ ਨਿਸ਼ਾਨੇ ਤੇ ਵੀ ਸਰਕਾਰ ਆ ਚੁੱਕੀ ਹੈ ਵਿਰੋਧੀ ਧਿਰ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਕਿ ਸਰਕਾਰ ਨਾਕਾਮ ਹੋ ਚੁੱਕੀ ਹੈ ਪੂਰਨ ਰੂਪ 'ਚ ਫੇਲ ਹੋ ਚੁੱਕੀ ਹੈ ਕਿਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾ ਕੋਈ ਵੀ ਜਿਹੜਾ ਕਿ ਅਮਨ ਕਾਨੂੰਨ ਦੀ ਵਿਵਸਥਾ ਹੈ ਉਹ ਖਤਮ ਹੋ ਚੁੱਕੀ ਹੈ ਕਿਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ ਕੋਈ ਸਖਤੀ ਨਹੀਂ ਕੋਈ ਮੁਸਤੈਦੀ ਨਹੀਂ ਕੋਈ ਪ੍ਰਸ਼ਾਸਨ ਦੇ ਵੱਲੋਂ ਪੁਲਿਸ ਪ੍ਰਸ਼ਾਸਨ ਵੱਲੋਂ ਕੋਈ ਨਾ ਕੋਈ ਜਿਹੜਾ ਕਿ ਅਸੀਂ ਕਹਿ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਸੁਰਤਾ ਨਹੀਂ ਦਿਖਾਈ ਜਾ ਰਹੀ ਕਿ ਲਗਾਤਾਰ ਲੋਕਾਂ ਦਾ ਕਤਲ ਉਗਾਰਤ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ ਆਮ ਬੰਦਾ ਸੁਰੱਖਿਅਤ ਨਹੀਂ ਹੈ ਇਹ ਸਾਰੀਆਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਨਾਲ ਦੀ ਨਾਲ ਅਪੀਲ ਵੀ ਕੀਤੀ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ ਕਿ ਮਾਹੌਲ ਨੂੰ ਜਿਹੜਾ ਕਿ ਆ ਉਸ ਨੂੰ ਸ਼ਾਂਤਮਈ ਰੱਖਣ ਦੀ ਅਪੀਲ ਕੀਤੀ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ ਕਿ ਇਸ ਪੂਰੇ ਘਟਨਾਕ੍ਰਮ ਦੌਰਾਨ ਕੋਈ ਸ਼ਰਾਰਤੀ ਅੰਸਰ ਇਸ ਦਾ ਫਾਇਦਾ ਨਾ ਚੱਕੇ ਤਾਂ ਜੋ ਅਮਨ ਸ਼ਾਂਤੀ ਬਹਾਲ ਕਰਨ ਦੀ ਲੋੜ ਹੈ ਪਰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਤਸਵੀਰਾਂ ਦਿਖਾ ਦਿੰਦੇ ਹਾਂ ਕਿਸ ਤਰੀਕੇ ਦੇ ਨਾਲ ਜਿਹੜਾ ਕਿ ਇੱਥੇ ਇਹ ਪੋਸਟਮਾਰਟਮ ਦੀ ਪ੍ਰਕਿਰਿਆ ਉਸ ਨੂੰ ਅੰਜਾਮ ਦਿੱਤਾ ਜਾ ਰਿਹਾ ਹੈ ਕੁਝ ਸਮਾਂ ਪਹਿਲਾਂ ਪੋਸਟਮਾਰਟਮ ਜਿਹੜਾ ਕਿ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋਇਆ ਆ ਸਕੈਨਿੰਗ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਪੋਸਟਮਾਰਟਮ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਸੁਧੀਰ ਸੂਰੀ ਦੇ ਸਮਰਥਕ ਨੇ ਪਰਿਵਾਰਕ ਮੈਂਬਰ ਨੇ ਉਹ ਵੀ ਇੱਥੇ ਨੇ ਇਹ ਤਸਵੀਰਾਂ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਸਕਦੇ ਹੋ ਤੇ ਕਿੰਨੀ ਵੱਡੀ ਗਿਣਤੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪੁਲਿਸ ਦੀ ਕਿੰਨੀ ਵੱਡੀ ਗਿਣਤੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੁਸਤੈਦੀ ਤੈਨਾਤੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜਾ ਕਿ ਪੋਸਟਮਾਰਟਮ ਹੋ ਰਿਹਾ ਸੁਰੱਖਿਆ ਦੇ ਪੁਖਤਾ ਪ੍ਰਬੰਧ ਕੀਤੇ ਗਏ ਨੇ ਕਿਉਂਕਿ ਬੜੀ ਹੀ ਚਿੰਤਾਜਨਕ ਘਟਨਾ ਆ ਬੜੀ ਜਿਹੜੀ ਕਿ ਅਸੀਂ ਕਹਿ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਘਟਨਾ ਦੇ ਚੱਲਦੇ ਹੋਏ ਤੇ ਤਣਾਅਪੂਰਨ ਮਾਹੌਲ ਹੈ ਇਸ ਦੇ ਚੱਲਦੇ ਹੁਣ ਇਹ ਜ਼ਰੂਰ ਦੇਖਣ ਵਾਲਾ ਆ ਕਿ ਕੀ ਅਗਲੀ ਰਣਨੀਤੀ ਤਿਆਰ ਕਰਨ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਸੀ ਜਦੋਂ ਜਥੇਬੰਦੀਆਂ ਸੀ ਜਸਦੀਪ ਸੂਰੀ ਦੇ ਸਮਰਥਕ ਸੀ ਵੱਖ ਵੱਖ ਜਥੇਬੰਦੀਆਂ ਨੇ ਉਹ ਜਿਹੜਾ ਕਿ ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰ ਬੰਦ ਕਰਨ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਸੀ ਪਰ ਹੁਣ ਦੇਖਣਾ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਇਸ ਕਿਸ ਤਰੀਕੇ ਦੇ ਨਾਲ ਜਿਹੜਾ ਕਿ ਇਹ ਚੀਜ਼ਾਂ ਨੂੰ ਅੰਜਾਮ ਦਿੱਤਾ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਕੁਝ ਜਿਹੜੇ ਕਿ ਸਮਰਥਕ ਨੇ ਸੁਧੀਰ ਸੂਰੀ ਦੇ ਉਹ ਬਾਹਰ ਆਏ ਨੇ ਉਹ ਬਾਹਰ ਆ ਕੇ ਜ਼ਰੂਰ ਕੋਈ ਨਾ ਕੋਈ ਜਿਹੜਾ ਕਿ ਗਤੀਵਿਧੀ ਨੂੰ ਅੰਜਾਮ ਦੇਣ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਨੇ ਤਸਵੀਰਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦਿਖਾਉਣੇ ਆ ਇੱਕ ਵਾਰ ਤਸਵੀਰਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਜ਼ਰੂਰ ਦਿਖਾਵਾਂਗੇ
पर नाल दी नाल एक अपील असीं करदे रहांगे, अपील सब नूं है कि शांति बना के रखो, किसी तरह की कोई अराजकता नहीं फैलनी चाहिए, किसी तरह के कोई भी शरारती अंसर जो इस असीं कह सकते हैं कि अजिहे माहौल नूं विगाड़न की कोशिश ना करे, सो शांति बना के रखनी बहुत जरूरी है। यह इस वक्त सुईसू के समर्थक ने जो इस वक्त बाहर आए ने, तस्वीरें तुसीं देख रहे हो, हालांकि अगली रणनीति की है क्योंकि वड्डी कॉल दिती गई सी, उस तों बाद अगली रणनीति की है वह जरूर जानने की कोशिश करते हैं। मीटिंग नहीं है अभी, तो हम जा रहे हैं मार्केट को बंद करवाने, जिन जिन की दुकानें खुली है उनको बंद करवाने जा रहे हैं। संस्कार तब संस्कार तब तक नहीं होगा जब उनको शहीद, अभी हमारी मांग पूरी नहीं हुई। मेरा प्रदीप बहल ऐसा जी, संस्कार करांगे जो उन्होंने शहीदी का दर्जा मिल जाएगा कि ना, उस तो बाद संस्कार करांगे, पहले नहीं करांगे। हाँ जी, हाँ अगर जिन्होंने तो बंद कर दिया ठीक है, बाकी ने हाथ जोड़ के कहेंगे भी बंद कर दो, तो नहीं तो फिर वो जिम्मेवार होंगे। अच्छा, पोस्टमार्टम शुरू हो गया जी? पोस्टमार्टम हाँ, अभी लेके आए हैं, तो देखो अभी पोस्टमार्टम होगा। ये बताइए कि अंतिम संस्कार के लिए परिवार सहमत है? परिवार सहमत है, जब तक शहीद का दर्जा नहीं मिलेगा तब तक परिवार सहमत नहीं है। प्रशासन कह रहे हैं, अभी बात कर रहे हैं जी, रात को आए थे वो, कैबिनेट मिनिस्टर निजर साहब आए थे, वो कहते हैं बात कर रहे हैं। तो कुछ मीटिंग नहीं बुलाई गई है कुछ संगठनों की? हाँ नहीं, सभी संगठन साथ में ही है। क्या क्या हिंदू संगठन जो भी है उनके परिवार के साथ है, जो भी परिवार बोलेगा हम उनके साथ हैं। अभी तक चार मांगे हैं जो कि सरकार ने पूरी नहीं की है, एक तो शहीदी का दर्जा, दूसरा सीबीआई जांच, तीसरा एसीपी और दो एसएचओ, उनके ऊपर 307 का पर्चा जब तक नहीं होता तब तक उनका अंतिम संस्कार नहीं किया जाएगा। जो मौके से भाग गए थे छोड़ के, उनको उन्होंने बाबा जी को गोली लगी पर उन्होंने उठाया भी नहीं। उत्थे मैं हो जाके बंदा फड़िया, मैं राहुल शर्मा शिवसेना टकसाली का राष्ट्र महासचिव जो बाबा जी के साथ 24 घंटे रहता था। वहां से पुलिस वालों ने क्या किया? पुलिस वालों ने कुछ नहीं किया, वहां से गोलियों की ताड़ आवाज आई, एसीपी साहब और दो एसएचओ साहब 500 मीटर दूर भाग गए, उनको कुछ पता नहीं कौन भागा, किसने हमारी कुछ नहीं, अंदर साथ में कमरा था, उधर वो जाके जो छुपा हुआ था वहां से उसको मैं पकड़ के घसीट के लेके आया। उसके बाद 15 मुलाजम आते हैं, मेरे को पकड़ के बाहर फेंक देते हैं, उसको बंद करके ले जाओ। एक बार दोबारा बता दीजिए, चार मांगे कौन कौन सी है परिवार की तरफ से? सर, एक तो शहीदी का दर्जा मिलना चाहिए, सीबीआई जांच होनी चाहिए, और इनका जो एसएसपी और एसीपी जो भी है इनके ऊपर 307 का पर्चा होना चाहिए, जो कि मौके पर। दो एसएचओ और एसीपी कौन कौन है? सर, एक मजीठा रोड का एसएचओ है, एक पता नहीं कौन सा, और एक एसीपी नॉर्थ का। आप मानते हैं कि पुलिस की मौजूदगी में सब कुछ हुआ और पुलिस कुछ नहीं करेगी? सर 40 पुलिस वाले हो और एक को गोली मार दिया, पुलिस पकड़ना है, ये कहाँ पे लिखा है, किस लिए इनको इतनी सुरक्षा दी हुई थी? गड्डी जी स्विफ्ट गड्डी सी जी, शीशे भी भले गए, उस दे विचों की कुछ मिले और तुसी बरामद कीते सर? भाजी उत्थे जाके आपां अपने हत्थां नाल बरामद कीते, दे विचों होर भी हिंदू नेता होर भी टारगेट किलिंग है जिन्हां नूं उन्होंने मारना है। जी संदीप सिंह जो है इसका कोई आपसी कोई दुश्मनी थी क्या? सर कोई दुश्मनी नहीं थी, सिर्फ और सिर्फ 4 दिन पहले अमृत छक के आया था अमृतपाल से, उधर से सारी प्लानिंग हुई है, इधर आके उसने मार दिया। सर जी तो आप गड्डी देखिए, गड्डी के पहले अमृतपाल का पिंडराले का फोटो लगा है, उस तो बाद जो शीशे तोड़ के एक फाइल कड़ी गई, फाइल दे जे 4-5 हिंदू नेता दे जिन्होंने वो मारना चाहता है, उधर क्रॉस लगा है, पर उन्हें बिल्कुल क्लियर तो देखे ने, एक सुधीर सूरी, एक एंटी खालिस्तान का कोई बिट्टा जी है वो ही, बाकी एक कोई लेडीज भी है ना, नाम मेनू पता शायद, हाँ वो तो 3-4 बंदे है। अभी तक तो सर कुछ नहीं हुआ, बाद चोपा बाबा जी वाल हो गए सर। सर एक ही व्यक्ति आया, सारे प्री प्लानिंग ने आया, ओनू सब पता ही, घर दे विच वड़ांगा, उतो पिछे रास्ता है निकलन दा, उतो मैं निकल भी जाऊंगा। कोई नाल नहीं है भाजी, उस टाइम कोई नहीं है, मेरे हिसाब से जिथो तक वो कला ही आया है, कला ही करके वो चल गया। 500 मीटर दूर उसके आप लोगों को शक नहीं हुआ? जी 500 मीटर दूर दुकान थी, हमसे मिलके गया है, हमारे प्रधान जी को बोल के गया है कि आप जो काम कर रहे हो बहुत अच्छा है, मेरा नंबर लो, मैं आपके साथ हूँ, हमें नंबर भी दे दो। मैं राहुल शर्मा शिक्षा टकसाली राष्ट्रीय उच्च माध्यमिक विद्यालय। राहुल जी जेकर तुसी ना फड़दे तो हो सकदा फरार भी हो सकदा? पर ये तो फरार हो गया, गेट ते पहुंच गया पिछले, मैं उन्हें पिछों फड़ के लाया, वाला तो मैं घसीटदा लै गया, उस तो बाद पुलिस आई है। अच्छा पुलिस का रोल कितना देखते हो? भाजी बिल्कुल जीरो, बिल्कुल जीरो, बिल्कुल जीरो।
40 मुलाजिम 40 पुलिस वाले हो और एक कातिल भाग जाए, ऐसा हो सकता है? गोली इथो गोलियां लगियां, तीन गोलियां इथे लगियां, एक पेट च लगी है जो कि वो सारा अंदर तक पाट दी गई। चार गोलियां, पांच राउंड फायर हुए, चार गोलियां लगी। सो सुधीर सूरी के समर्थक ने जो इस वक्त पोस्टमार्टम के लिए इतने खड़े ने, हालांकि एक वड्डी कॉल दी गई है कि हुण इस तों बाद बाजार बंद कराए जाणगे, ते जेकर ना दे नाल चेतावनी जारी की गई शब्दों के राही चेतावनी जारी की गई कि जिन्हां लोगों ने अपने आप दुकाना बंद कीतियां ठीक है, जिहड़े नहीं कर रहे वह फिर अपनी जिम्मेवारी आप चुकणगे। जे इह शब्द वरते जा रहे ने, इह शब्द कितने ना कितने जरूर असीं कह सकते हैं कि भावुक हो के दिते जांदे ने, भावुक हो के बोले जांदे ने, पर समाज दे विच जां कुछ कदी कि अमन कानून की व्यवस्था नूं खराब करन दी कोशिश भी कर सकते ने। पोस्टमार्टम हो रहा है, जिस तरीके दे नाल जो समर्थक है राहुल उसका कहना है कि चार गोलियां सुधीर सूरी के शरीर से लगियां ने, हुण जांच करने की कोशिश की जा रही है, पांच गोलियां चलाईयां गईयां, चार गोलियां लग रहीयां शरीर के उत्ते। हालांकि नाल दी नाल ये भी कहा गया कि पुलिस प्रशासन की नलायकी है, पुलिस के मुलाजम उसे तैनात सी, अधिकारी तैनात सी, पर उस वालों जिहड़ा कि किसी होर वालों यानी कि गिरफ्तार किया जाता है, किसी होर वालों हिरासत या काबू किया जाता है उस हमला वार नूं गोलियां चलाने वाले नूं। हुण देखना है कि कनैक्शन कितने कदे जोड़ते हैं, कनैक्शन की जांच करने की कोशिश की जा रही है, जिहड़े एस एच ओ या उत्थे एसीपी है या उसके खिलाफ कार्रवाई करने की गल की जा रही है। इस दे नाल ही सीबीआई जांच की मांग की जिहड़ी गल की जा रही है, हुण देखना है सरकार नाल लगातार गलबात चल रही है, प्रशासन नाल गलबात चल रही है कि कोई मंग मनी जाती है, कि इसका कोई ठोस नतीजा निकलता है, या फिर जिहड़ी कॉल दी गई है जिहड़ा अज सदा दिता गया है कि उन्हां ते संस्कार नहीं करांगे जिन्ना चिर मंगा नहीं मनिया जांदियां, पूरा अमृतसर बंद कराया जाऊगा, तो हुण देखना है उहदा नतीजा कि निकलता। फिलहाल उत्थे पोस्टमार्टम जिहड़ा कि जारी है, तस्वीरां तुसीं देख रहे हो, यह पोस्टमार्टम यूनिट दीआं तस्वीरां ने सिर सरकारी मैडिकल कॉलेज अमृतसर दीआं, ते इत्थे जिहड़ा कि मृतक इहनूं लिया के पोस्टमार्टम जिहड़ा कि शुरू किया गया है। हालांकि परिवार वल्लों जिहड़ा कि सहमति जताई गई है, जिहड़ियां मंगां इस वक्त चक्कियां जा रही रखियां जा रही ने कि जिन्ना चिरों मंगा मनिया नहीं जांदिया उन्ना चिर जिहड़ा कि संस्कार नहीं किया जाऊगा। हुण देखना यह है, हुण वड्डी गल यह है कि जिहड़ी इस मंगा दे उत्ते किस तरीके का विचार किया जाता है, तो खास तौर पर जिहड़ी जांच की गल है कि पहला भी साजिशा हुई अल्टीमेटम सी, पहला चेतावनियां जारी की गई, हालांकि एजेंसियां की रिपोर्टा भी सी जिन्हें कि दस्या जा रहा है खुफिया एजेंसियां दियां ते साजिशा होणगियां, तो उन्होंने सारे दरकिनार करके इस तरीके दे नाल जिहड़ा हमला होया किवें जिहड़ा कि उसका कनैक्शन की है, यह सारी चीजा खंगालन की लोड़ है। तो खास तौर पर जो प्रशासन वालों जो पुलिस प्रशासन जो दोष लाए जा रहे हैं कि मुलाजम अधिकारी कोल खड़े से उसके चलते हुए एक आके नौजवान गोलियां चला जाता है, तो उसके लिए पुलिस प्रशासन के उन्होंने अधिकारियों से भी सख्त कार्रवाई होनी चाहिए है, तो असल दोषियों बेनकाब करने की लड़ है, बिल्कुल असल दोषियों बेनकाब करने की लड़ है। पर इतने साड़ी अपील है कि अमन शांति बरकरार रखना बहुत लाजमी है, बहुत लाजमी है, पंजाब की अमन व्यवस्था को कायम रखना लाजमी है, कि किसी तरह की झूठी खबर से किसी तरह की अफवाह भरी खबर से विश्वास ना किया जाए, रूमर से यकीन ना किया जाए, तो खास तौर पर अजिहा कोई भी जिहड़ा कि असीं कह दईए कि किसी भी चीज़ को किसी भी शरारती अंसर दीआं गल्लां दे विच ना आके जिहड़ा समाजिक तौर पर शांति भरिया माहौल उस नूं बिगाड़न की कोशिश ना की जाए। मैं सरकार अपने सहयोगी जस्सी दे नाल रोजाना स्पोक्समैन अमृतसर।